हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों, थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि इन्वर्टर में जो कंटिन्यू बीपिंग की आवाज़ आती है उसको हम कैसे सही कर सकते हैं। बहुत ही इजी ट्रिक है, बहुत ही आसान है, आप भी कर सकते हैं। मात्र 5 मिनट आपको लगेंगे इसको करने में। और इसमें एक फॉल्ट और आता है, मैं आपको बताऊंगा उसमें क्या है। क्योंकि हमने इसको इन्वर्टर को खोला है, सुकेम का इन्वर्टर है, इसी के सुकेम की ही बैटरी है। इसके अंदर बैटरी भी फुल चार्ज थी, लेकिन इन्वर्टर जो हमारा है कंटिन्यू बीपिंग कर रहा था। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, किस वजह से ये कंटिन्यू बीपिंग करता है, ये सारा आपको सारा क्लियर करके मैं आप बताऊंगा इस वीडियो में। आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। चैनल पे अगर आप पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें, ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, आप सामने देख रहे हैं इन्वर्टर लगा हुआ है और इसमें प्रॉब्लम ये आई थी, जैसे लाइट गई तो ये काम नहीं कर रहा था और इसमें कंटिन्यू बीप आ रही है। आप यहाँ देख सकते हैं इन्वर्टर लगा हुआ है। तो इसको हम बीप को बंद करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इसका एक वायर हम हटाएंगे और आप यहाँ देखें एक वायर हम हटाएंगे यहाँ पर, और एक वायर हटाकर हम इसको दोबारा लगाएंगे। और उससे पहले आप जो इसका पीछे जो वायर जा रहा है सिंगल, उसको हटा लीजिए और एक बार हम रिमूव करेंगे इस तरीके से। दोस्तों, पहले आपने देखा होगा कि हमारा कोई मोबाइल वगैरह हैंग हो जाता था तो हम उसकी बैटरी हटा के दोबारा लगाते थे। इसी तरह इसमें प्रोग्राम ऐसी होती है, तो उसमें हो सकता है कुछ मिस्टेक हो जाए। तो यहाँ पर हमने हटाकर जब लगाया तो ये आवाज़ बंद नहीं हुई है। तो इसको सही करने के लिए हमें क्या है कि इन्वर्टर हटाना ही पड़ेगा बिल्कुल अलग, और ये खोलना पड़ेगा। तो यहाँ से हमने इसको हटा लिया है। और हटाने के बाद हम क्या करेंगे, इसके सबसे पहले आपको बैटरी के जो थिम्बल है वो चेक करने होते हैं, उस पर कार्बन वगैरह तो नहीं है। और अगर वो सही है तो उसके अलावा आपको इस इन्वर्टर को खोलना देखना होगा। हम बैटरी का करंट चेक कर रहे हैं, यहाँ पर तार भिड़ा के हल्का सा ही तार भिड़ाएं, ऐसे इस तरीके से भी हम चेक कर सकते हैं। ज़्यादा अगर भिड़ाएंगे तो ये तार जल जाएगा। तो बैटरी में फुल करंट है, बैटरी ओके है। तो हम इन्वर्टर को खोल कर फिर चेक करेंगे इसमें क्या कमी है। कई बार ऐसा होता है इसकी कंट्रोलर आईसी या फिर रिले वगैरह में कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, तो भी ये दिक्कत आती है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, सारे कनेक्टर को चेक किया है और इस प्लेट को खोल कर साफ़ किया है। तो फिर हम क्या करेंगे, इसको फिर दोबारा से लगा के देखेंगे और इसको अच्छे से साफ़ करें। कई बार ऐसा होता है मॉइस्चराइजिंग वजह से भी ये प्रॉब्लम हमें आ जाती है, कोई कनेक्टर वगैरह लूज होता है तो भी हमें आ जाती है। तो यहाँ पर हमें ऐसा कुछ नहीं दिखाई दिया, हमने इसको साफ़ करके दोबारा लगाया है और फिर हम इसको बैटरी पे लगाएंगे। तो आप यहाँ देखें, इसके में जो थिम्बल है इस पर हल्का सा हमें डाउट था, तो हमने इसको डायरेक्ट मतलब छेल के वायर ही लगाया है ऊपर, यहाँ देख सकते हैं आप। और आप यहाँ देखें इन्वर्टर हमारा ओके हो चुका है। तो या तो इसमें कोई लूजिंग की प्रॉब्लम थी या फिर इस थिम्बल की प्रॉब्लम थी, इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हमें क्रिएट हो जाती है। यहाँ पर हमने इसको लगाया, चालू किया, ओके है। अब हम इसकी मेन वायर लगाएंगे। आप यहाँ देखें मेन वायर लगाएंगे और स्विच ऑन करेंगे। आप यहाँ देखें, हम स्विच ऑन करेंगे, ये देखें। और स्विच ऑन करने के बाद ये ऑन हो गया है। आप यहाँ देख सकते हैं चार्जिंग भी आ रही है, मेन ऑन है। पीछे हम इसका जो सप्लाई वाला वायर है हमारा, जो जिसमें हमारी मतलब इन्वर्टर का वायर है, वो उसको लगा देंगे पीछे सिंगल वायर को, और हम चेक करेंगे बिल्कुल ओके हो चुका है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से आप अपने इन्वर्टर को सही कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हम जो इसमें कंटिन्यू बीपिंग की आवाज़ आती है उसको सही कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम इस पर कुछ ना कुछ ऐसा हैवी आइटम चला देते हैं, ओवरलोड होकर ये मतलब बंद हो जाता है, तो भी ऐसी प्रॉब्लम हमें क्रिएट हो सकती है। तो हमें क्या करना चाहिए इस कंडीशन में, हमें इसकी बैटरी का एक वायर, कोई भी एक वायर हटाकर दोबारा से लगाना होता है। अगर उस कंडीशन में वो आ जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हमें क्या करना होता है कि इसका पूरा हटाकर, और इसमें आपको चेक करना होता है कि मतलब कोई लूजिंग तो नहीं है इसके कनेक्टर वगैरह। तो सारे इसको लूज मतलब एक बार खोल ले प्लेट को और फिर उसको साफ करके दोबारा से लगाएं। कई बार ऐसा होता है मॉइस्चराइजिंग की वजह से या फिर डस्ट की वजह से भी ये प्रॉब्लम हमें क्रिएट हो जाती है। तो दोस्तों, इस इन्वर्टर में ये प्रॉब्लम आ रही थी कि इसमें कंटिन्यू बीपिंग आ रही थी। तो इसका एक फॉल्ट ये भी हो सकता है, जो इसका थिम्बल था बैटरी का वो लूज था, उसकी वजह से भी ये दिक्कत हमें हो सकती थी। लेकिन मैं कन्फर्म नहीं हूँ उसके लिए, क्योंकि उसमें से क्या है कि स्पार्किंग हो रही थी, तो मैंने उसको डायरेक्ट लगाया है बैटरी पर। तो ये दिक्कतें होती हैं आपके इसके जो थिम्बल होते हैं बैटरी के, उनको भी चेक करें, लूजिंग चेक करें, और इसके अलावा आप इसके कनेक्टर वगैरह सारी चीज़ चेक करें, और बैटरी का तार हटाकर दोबारा लगाएंगे तो बीप की प्रॉब्लम जो आती है कंटिन्यू वो हो जाएगी सही। क्योंकि इस इन्वर्टर में
मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ इसकी पीसीबी को निकाल कर साफ करके दोबारा से लगाया है और ये प्रॉब्लम इसकी सोल्व हो गई है। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।